बीमार हो गया था, लगा मौत थी करीब। वो दौर था कुछ ऐसा, वो वक्त था अजीब, जब ये लगा था लगने कि खोटा है नसीब। तब मिला यूट्यूब और खुद में बिलीव। मिडिल क्लास फैमिली पर सोच रखी हाई, आज भी है याद चाचा की सुताई, पिताजी का गुस्सा, उसके पीछे की दुआएं। आज भी हो तकलीफ तो माँ ही याद आए। हम उससे पूछो किसे कहते हैं रोना, हम उससे पूछो क्या होता है खोना। 99 में खो दिया पिताजी को मैंने, मुझसे पूछो होता क्या है पिताजी का होना। मेरे चाचा जी और दादी